दोस्तों, मौसम में परिवर्तन होना प्रारंभ हो गया है, जिससे हमें सर्दी जुकाम खांसी की शिकायत होने लगी है। हम घरेलू देसी नुस्खा अपनाकर अपनी सेहत को अच्छा कर सकते हैं। इसके लिए 8-10 तुलसी की पत्तियां लें, 3-4 काली मिर्च लें, थोड़ा सा अदरक लें और इसके अंदर 2 लहसुन की कली लें। इनको 1 गिलास पानी के अंदर लेके इसमें डाल दें। इस पानी को इतना गर्म करें जब तक पानी आधा नहीं रह जाए। इसको छान कर अलग कर लें और दिन में 2-3 बार इसका सेवन करें। इससे आपकी सर्दी जुकाम खांसी दूर भाग जाएगा। यदि आपको ज़्यादा परेशानी है तो किसी योग्य चिकित्सक का परामर्श अवश्य लें।